हेलो गाइस, तो मैं आपको पुलिस कार का चीट कोड बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे हम कॉल करेंगे 101 पे। तो यहाँ पे आएगी पुलिस कार एंड इसकी राइड करते हैं। एंड इसमें आईपैड भी लगा है जिसमें मैप लोकेशन बताती है। एंड इसकी वॉइस है ना जो बहुत अच्छी आती है। एंड तो चलो चलते हैं। एंड आप मेरे चैनल को ना ही सब्सक्राइब करते हो ना ही वीडियो को लाइक करते हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड आपको ज़ॉम्बी का चीट कोड जानना है तो मेरे पेज पर जाकर आप देख सकते हैं, चैनल पर जाकर वहाँ आपको ज़ॉम्बी का चीट कोड मिल